नमस्कार। हमारी मित्र मौमिता आलम, जिन्होंने इस माहौल में, चुनावी माहौल में कुछ कविताएं लिखी है, जिसका करीब करीब 8 से 10 भाषाओं में अनुवाद हो चुका है। मुनिया पूछ रही है अपनी माँ से, हम वोट क्यों देते हैं अम्मी? क्यों हम वोट देते हैं? तो इस पर 3 कविता मौमिता जी ने लिख डाली है। ये कविता आपके सामने प्रस्तुत है। भारत में चुनाव, इस शीर्षक के अंतर्गत पहली कविता, मुफ्त का सामान। चुनाव के दिनों में हमारी गरीबी बेपर्दा हो जाती है। चुनाव के दिनों में हमारी गरीबी बेपर्दा हो जाती है। मुनिया की मां के लिए लक्ष्मी भंडार, मुनिया के पापा के लिए साइकिल, स्कूल में मुनिया को मुफ्त ड्रेस। लेकिन मुनिया को क्या चाहिए? घोषणा पत्रों को मालूम नहीं होता। स्कूल की जर्जर बिल्डिंगों में अब बकरियां पलती है। कारखाना मजदूरों के चबूतरों पर चूहे उधम काटते हैं। नेता मुफ्त के सामान बांटते हैं और हमारी नौकरियां खा जाते हैं। दूसरी छोटी कविता है भाषा। नेता चुनावी शतरंज की बिसात बिछाते हैं। नेता चुनावी शतरंज की बिसात बिछाते हैं। समय तेजी से दौड़ता है। आखिर में उनके पास जीत का एक फॉर्मूला है। आखिरकार उनके पास जीत का एक फॉर्मूला है। भाषा को छोटे छोटे टुकड़ों में काटो, नफरत में डुबो, फिर चमकती थाल में रखकर टीवी दर्शकों और व्हाट्सएप चैटिंग करने वालों को परोसो। तीसरी कविता है, परमात्मा आए हैं भाई। देवतंत्र, लोकतंत्र नहीं, देवतंत्र। सुनिए। हमें वोट दीजिए, हमें वोट दीजिए, हम मंदिर बनाएंगे। मैं देवताओं को जीतते देखती हूं। एक खास धर्म के देवता, फिरका परस्त देवता, देवता जो अपने घरों में रहते हैं, देवता जो हमारे घर नहीं आते, हमारी सड़कों पर नहीं भटकते, देवता जो भूख नहीं जानते, महंगाई नहीं जानते और नहीं जानते कि बेटियों को पढ़ाने का ख्वाब देखने का क्या मतलब है। अब धर्मद्रोही या नास्तिक बताकर मुझे दोष मत देना। मैं हर नेता के देवताओं के बहाने लड़ते देखती हूं। मैं हर नेता को देवताओं के बहाने लड़ते देखती हूं। अवाम को छोड़ पुजारियों से बात करते देखती हूं। वे मंदिरों में जाते हैं, झुग्गियों पर मत्था नहीं टेकते।
वे देवताओं के नाम पर लड़ते हैं। उनके देवता बनाम हमारे देवता, उनके देवता बनाम हमारे देवता। कल को जीत भी देवता की होगी, कल को जीत भी देवता की होगी। हाय महंगाई, भुखमरी, गरीबी, हाय हाय लोकतंत्र, हाय हाय लोकतंत्र। ये मौमिता जी के कविताओं का अनुवाद देवेश जी ने किया है। नमस्कार।